हेलो दोस्तों, आज हम मिनी ट्रैक्टर से सुजुकी हायाबुसा का मुकाबला कराएंगे। दरअसल ये एक्सपेरिमेंट crazyxyz यूट्यूब चैनल वालों ने किया है। तो दोस्तों इसमें मिनी ट्रैक्टर का वजन 800 केजी है और पावर 1500 हॉर्स पावर की है। वहीं हायाबुसा का वजन 300 केजी है और पावर 200 हॉर्स पावर की है। तो दोस्तों इससे पता चलता है कि ट्रैक्टर बाइक के मुकाबले ज़्यादा पावरफुल है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस मुकाबले को। जब इस मुकाबले को स्टार्ट किया जाता है तो बाइक और ट्रैक्टर अपनी अपनी पावर को लगाते हैं और ट्रैक्टर बड़ी आसानी से बाइक को अपनी ओर घसीट लेता है। इससे हमें पता चलता है कि ट्रैक्टर हायाबुसा से ज़्यादा पावरफुल है।